आज हम बात करने वाले हैं व्हाट्सएप नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम कैसे ठीक करें। तो यहाँ पर अगर आपके व्हाट्सएप पर नोटिफिकेशन आने पर आपको साउंड नहीं आता है तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करें, आइए जान लेते हैं। इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए व्हाट्सएप को अपने फ़ोन में ओपन करिए। ओपन करने के बाद ऊपर 3 डॉट पर क्लिक करिए, उसके बाद सेटिंग्स पर क्लिक करिए। यहाँ पर ऑप्शन आएगा नोटिफिकेशंस, इस पर क्लिक करिए। अब क्लिक करके ऊपर 3 डॉट पर क्लिक करिए, रीसेट नोटिफिकेशन सेटिंग्स पर क्लिक करिए और रीसेट पर नीचे फिर से क्लिक करिए और उसके बाद आप यहाँ से बाहर आ सकते हैं और अपने फ़ोन में अब सेटिंग्स को ओपन करिए। उसके बाद नीचे स्टेटस बार एंड नोटिफिकेशन पर क्लिक करिए। ऊपर मैनेज नोटिफिकेशन या फिर अलाउ नोटिफिकेशन का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करिए। अब यहाँ पर आपके फ़ोन के सारे एप्लीकेशंस आ जाएंगे। अब नीचे स्क्रॉल करिए और नीचे आकर सिंपली आपको यहाँ पर मिलेगा व्हाट्सएप, इस टाइप से। तो व्हाट्सएप पर क्लिक करिए और व्हाट्सएप पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे ऊपर आपको मिलेगा अलाउ नोटिफिकेशन या फिर शो नोटिफिकेशन। अगर आपका ये ऑप्शन चालू नहीं है तो इसे यहाँ से सबसे पहले चालू करिए। चालू करने के बाद अगर आपके नीचे के ये वाले ऑप्शन चालू नहीं है तो इन ऑप्शंस को चालू करिए और उसके बाद नीचे आपको मिलेगा चैट्स का ऑप्शन। तो एक एक करके यहाँ पर हर एक ऑप्शन पर क्लिक करिए और वॉल्यूम पर क्लिक करिए। और अगर आपका यहाँ पर म्यूट ऑप्शन सेलेक्ट है इस टाइप से तो फॉलो सिस्टम साउंड नोटिफिकेशन को सेलेक्ट करिए। तो एक एक करके इस टाइप से हर ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और चेक करिए। अगर आपका म्यूट सेलेक्ट होगा तो यहाँ पर फॉलो सिस्टम नोटिफिकेशन साउंड या फिर डिफ़ॉल्ट नोटिफिकेशन साउंड को सेलेक्ट करिए। और ये सारी सेटिंग्स करने के बाद अब आप चेक कर सकते हैं आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। व्हाट्सएप पर नोटिफिकेशन साउंड आना शुरू हो जाएगा। तो इस टाइप से अपनी प्रॉब्लम को ठीक करें। अगर ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।